लॉन्च कर दिया है अपना गैलेक्सी का नया लाइनअप जो कि तीन वेरिएंट्स में आता है, सैमसंग गैलेक्सी S10e, S10 और S10 Plus। तो बात करेंगे इन तीनों वेरिएंट्स के बारे में, वीडियो को पूरा देखिए जिससे कि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो आइए देखते हैं, सैमसंग गैलेक्सी के ऑफिशियल वीडियो से शुरू करते हैं। The result of 10 years of pioneering mobile firsts, the Samsung Galaxy S10 introduces the next generation of mobile innovation. Galaxy S10, the next generation Galaxy, has arrived. S10 goes beyond the bezel to introduce cinematic infinity display for the first truly only by our unique laser cutting process. We've defied barriers of screen technology to float the camera discreetly within a sea of individually placed pixels. So you can enjoy our most color accurate mobile screen. Screen produces the only HDR 10 Plus viewing experience on a smartphone. All while drastically reducing harmful blue light to make even the brightest of scenes easier on your eyes. We revolutionized screen technology to deliver the first ultrasonic fingerprint sensor fused right into our groundbreaking display. S10 redesigns the mobile camera with 5 pro-grade cameras that let you shoot like a pro without being a pro. Powered by our revolutionary NPU, 3 rear pro-grade cameras mean you can shoot with not just telephoto and wide lenses, but an epic ultra-wide. All while intelligently analyzing what you see to optimize colors according to the subject. Its revolutionary front camera captures in UHD for new levels of video recording. And for the first time ever in mobile, S10 enables you to record professional-grade HDR 10 Plus video, resulting in even greater colors and contrast, frame by frame. While Super Steady lets you shoot high-motion video without the motion sickness, so now every shot is worth sharing. Next generation performance is designed especially for how today's generation will live tomorrow. Always one step ahead, our cutting-edge processor preloads your favorite apps. Even the heaviest of apps open in an instant, so they won't slow you down. And because the day doesn't finish until you do, S10's battery lasts all day. Thanks to groundbreaking intelligent battery management, S10 automatically manages your battery power, so you don't have to. We're also introducing revolutionary wireless power share, giving you for the first time the power to share power with phones and wearables, even when on the go, all without a charger. Next generation connectivity means S10 is built for tomorrow. Wi-Fi 6 makes it the first mobile to connect you quicker and more securely to the content you love. And because we've pioneered next-generation connectivity for a generation that can't wait, S10 is also the first to offer super-fast 5G, ensuring you're always connected, wherever, whenever. From its next-generation smart screen to wireless power share, the Galaxy S10 is a phone like no other. Designed not to stand out, it's designed to stand apart. दोस्तों, Samsung S10 3 वेरिएंट्स में लॉन्च हुआ है जो कि S10e, S10 और S10 Plus है, और वन बाय वन तीनों के बारे में देखते हैं। एंड हियर इट इज, तो अनबॉक्स करते हैं। 3, 2, 1। सो लुक एट दिस ब्यूटीफुल स्मार्टफोन। स्क्रीन पे 2 कैमरास देख सकते हैं, और ये मैंने प्रिज्म वाइट कलर चूज़ किया है। लुक एट द डिज़ाइन, इसके एक पॉलिथिन को निकालते हैं। लुक एट दिस, इट्स वाओ, अमेजिंग। सो 3 कैमरा लाइनअप इज फर्स्ट फ्रॉम दिस मॉडल सैमसंग गैलेक्सी S10 Plus। इसके पहले डुअल कैमराज ही आते थे सैमसंग में, तो इसमें हमें बहुत सारे नए फीचर्स देखने को मिलेंगे। Look at this prism white color, it's wow. So इसके फ्रंट वाले पोर्शन को देखते हैं। इसके सेकेंडरी कैमरा को इन्होंने स्क्रीन में इनबिल्ट कर दिया है, क्योंकि बहुत ही प्रिसाइजली इनबिल्ट किया है। आप डुअल फ्रंट फेसिंग कैमरा देख सकते हो लाइक दिस, और ये इसके नीचे
हेडफोन जैक भी है इसमें, 3.5 mm हेडफोन जैक, चार्जिंग स्लॉट जो कि टाइप सी चार्जर है, और ये स्पीकर ग्रिल्स। वाइट कलर का अपना ही फायदा है, इसमें थंब मार्क्स और फिंगर मार्क्स विजिबल नहीं होते हैं। यू कैन सी, हमने पिछले वेरिएंट्स में भी देखा था जो डार्क कलर होते हैं उनमें फिंगर मार्क्स और थंब मार्क्स जो होते हैं वो विजिबल होते हैं। बैक में जो इसका कैमरा है वो थोड़ा सा निकला हुआ है इसके सरफेस से। गैलेक्सी लाइनअप में अभी भी हमें हेडफोन जैक देखने को मिलता है कंपेयर टू अदर्स हेडफोन्स। और ये है इसका सेकेंडरी माइक, और ये है एसडी कार्ड ट्रे, एसडी कार्ड स्लॉट जिसमें कि हम एक्सपेंडेबल अपनी जो स्टोरेज चाहते वो लगा सकते हैं। और देखते हैं बॉक्स में क्या क्या है। तो हमें इसमें एक ही चीज का हेडफोन देखने को मिलता है जो कि बहुत ही नए लुक में, नए वेरिएंट में आता है। ये वाइट कलर वेरिएंट के साथ में वाइट कलर में आता है, और जो ब्लैक और अदर कलर्स होते हैं उनके साथ हमें ये ब्लैक कलर में देखने को मिलेगा। इसका शेप काफ़ी यूनिक है, बहुत ही अट्रैक्टिव डिज़ाइन है। और इसमें हमारा 25 वाट का चार्जर आता है, और ये हमारा डेटा केबल जिससे कि हम अपने सेलफोन को चार्ज कर सकते हैं, टाइप सी डेटा केबल। और ये है OTG, और वही यूज़र मैनुअल जो हर सेलफोन के साथ में आता है, और ये है यूज़र मैनुअल। तो इसको रखते हैं। तो ये हमारा मेन सेलफोन, और इसके स्क्रीन पे आप ये डुअल सेल्फी कैमरा देख सकते हो जो कि डिस्प्ले में ही इनबिल्ट है, और ये बहुत ही प्रीमियम डिज़ाइन के साथ में आता है। फ्रंट टैग दोनों ही कॉलिंग गोरिल्ला ग्लास 6 सपोर्ट प्रोटेक्शन के साथ, बहुत ही प्रिसाइजली इन्होंने कैमरा को इनबिल्ट किया है स्क्रीन में। ये जो आप देख रहे हो ये वर्ल्ड्स फर्स्ट डायनेमिक HDR+ डिस्प्ले है जिसमें कि 4K HDR+ वीडियो शूट कर सकते हो। ये वर्ल्ड का ऐसा पहला सेलफोन है जिसमें कि आप 4K HDR+ वीडियो शूट कर सकते हो, और ये वर्ल्ड का पहला ऐसा सेलफोन है जिसमें कि वर्ल्ड्स फर्स्ट डायनेमिक HDR+ AMOLED डिस्प्ले दिया गया है। और इसमें अल्ट्रासोनिक इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट भी दिया गया है जो कि बहुत ही फास्ट है, बहुत ही एक्यूरेट है। हमारे टच करते ही ये ओपन हो जाता है, आप देख सकते हो ये लॉक किया और ये जैसे ही टच किया ये ओपन हो। इसमें जो सबसे बड़ा चेंज है वो इसके कैमरा को लेके है। तो आइए इसके कैमरा चेक करते हैं। इसमें 12 मेगापिक्सल का मेन सेंसर, 12 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस और 16 मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस लगा हुआ है जो कि हमारे फ़ोटो को बहुत ही क्रिस्प और बहुत ही शार्प फील देता है। सो कैमरा ओपन करते हैं, देखते हैं। ये हमारा कैमरा, ये सामने S10 बॉक्स, और इसमें 3 नए मोड्स दिए हुए हैं जैसे कि ये नॉर्मल मैंने फ़ोटो क्लिक किया, ये है जूम इन फोटो, और ये नया फीचर है वाइड एंगल, ये आप देख सकते हो ये नॉर्मल ये वाइड एंगल। तो ये बहुत ही नई फीचर है सैमसंग गैलेक्सी लाइनअप में। इसमें हम वाइड एंगल पैनोरामा भी क्लिक कर सकते हैं, और ये हमें वीडियो में भी देखने को मिलेगा, जब हम वीडियो शूट करते हैं तो उसमें भी हमें ये देखने को मिलेगा। ये है वीडियो वाइड एंगल में, ये नॉर्मल मोड में, और ये जूम इन मोड में। वीडियो के और भी इसमें कई सारे फीचर्स हैं लाइक हाइपर स्लोमो, हाइपर लैप्स, सुपर स्लोमो, रेगुलर स्लोमो, और भी कई सारे फीचर्स लाइक लाइव फोकस एंड लाइव लोकेशन। इसका सेल्फी कैमरा 10+8 मेगापिक्सल का है जिससे कि हम 4K वीडियोस इसके सेल्फी कैमरा से भी ले सकते हैं। मैं इन तीनों वेरिएंट्स की डिटेल डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से देख सकते हो। अब देखते हैं S10e और S10 कैसा है। सो लेट्स गो। S10e बहुत ही कॉम्पैक्ट बिल्ड किया गया है, इसमें 5.8 इंच फ्लैट स्क्रीन लगाया गया है, और इसमें कोई भी एज देखने को नहीं मिलता हमें। इसमें 3100 mAh की बैटरी दी गई है, 128 GB और 256 GB स्टोरेज के साथ में आता है, ये 8 GB रैम के साथ में आता है। और इसमें हमें बैक में सिर्फ 2 कैमरा देखने को मिलेगा, और सेल्फी में हमें सिर्फ 1 कैमरा देखने को मिलेगा जो कि इसके स्क्रीन में ही इनबिल्ट है। इसमें भी आपको बेजललेस AMOLED डिस्प्ले देखने को मिलता है। S10e में हमें अल्ट्रासोनिक फिंगरप्रिंट देखने को नहीं मिलता। इसमें जो फिंगरप्रिंट है वो इसके राइट वाले पावर बटन पर लगाया गया है जो कि आप देख सकते हो, ये जो बटन है इसमें इसका फिंगरप्रिंट माउंटेड है। आप साइड से इसको जब प्रेस करेंगे तो ये अनलॉक हो जाएगा लाइक दिस। बहुत ही फास्ट और बहुत ही एक्यूरेट फिंगरप्रिंट लगाया गया है इसमें भी। इसमें डुअल प्राइमरी कैमरा लगाया गया है जिसमें कि आपको अल्ट्रा वाइड एंगल देखने को मिलता है, मगर इसमें टेलीफोटो लेंस नहीं है। ये भी क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 855 प्रोसेसर के साथ में आता है जो कि अभी तक का वर्ल्ड्स फास्टेस्ट प्रोसेसर है।
ये दो वेरिएंट्स में आता है, जो कि आपको 6GB 128GB स्टोरेज में आएगा और दूसरा आएगा 8GB 256GB स्टोरेज में। इसमें भी हमें टाइप सी चार्जर देखने को मिलेगा और 3.5mm जैक देखने को मिलेगा। इन तीनों ही वेरिएंट्स में हमें वाईफाई 6 देखने को मिलेगा, जो कि वर्ल्ड फर्स्ट सेल फोन है जिसमें वाईफाई 6 इनेबल है। और इसके अलावा जो तीनों वेरिएंट्स में हमें डिफरेंस देखने को मिलता है वो इनके डिस्प्ले को लेकर मिलता है, इनके बैटरी को लेकर मिलता है और इनमें जो अल्ट्रासोनिक फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है उसमें देखने को मिलता है। और इसका सबसे यूनिक फीचर जो है वो वायरलेस चार्ज चेयर है, इसमें कि हम अपने सेलफोन के पीछे दूसरे सेलफोन को रख के चार्ज कर सकते हैं या फिर जो इसका गियर आइकन है उसको रख के चार्ज कर सकते हैं और इसके स्मार्ट वॉच को रख के चार्ज कर सकते हैं। सो दोस्तों, आपको ये सेलफोन कैसा लगा, इसके फीचर्स कैसे लगे, हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिल सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग जर्मन रिव्यू।